بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی کا سلسلہ ہم اور آپ سنتے آ رہے ہیں. آج کے درس میں ہم لوگ بات کریں گے اجازت طلب کرنے کے آداب. یعنی کسی گھر میں، کسی مقام پہ اگر ہم داخل ہونا چاہ رہے ہیں تو وہاں داخل ہونے سے پہلے اجازت طلب کرنے کے کیا آداب ہیں جو اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو سکھلائے ہیں. سب سے پہلا ادب اسلامی شریعت نے جو ہم اور آپ کو سکھلایا ہے وہ یہ کہ آدمی کو کسی کے بھی گھر میں، مکان میں، دکان میں، کہیں بھی جھانکنے سے پرہیز کرنا چاہیے. بلا اجازت گھر میں نظر نہیں ڈالنی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک واقعہ ایسا پیش آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کوئی آدمی آیا تو دروازے سے اندر آنکھ لگا کر جھانکنے لگا. چھوٹا سا سوراخ تھا، سوراخ سے اندر جھانکنے لگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کنگا کر رہے تھے، آپ کو محسوس ہوا کوئی جھانک رہا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی کنگا لے کر دروازے کی طرف بڑھے اور آپ نے کہا کہ مجھے تو دل کر رہا تھا تمہاری آنکھ پھوڑ دوں، تمہاری آنکھ پھوڑ دوں. اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا انما جعل الاستئذان من اجل البصر، کہ لوگوں کی نگاہوں سے محفوظ رہیں، اسی لیے اسلامی شریعت نے اجازت لینے کے آداب مشروع قرار دیے ہیں. یعنی ایک آدمی چہار دیواری اپنے گھر کے اندر ہوتا ہے تو بہت سے اس کے معاملات ہوتے ہیں، وہ نہیں چاہتا کہ کوئی اور دیکھے، تو بغیر اجازت کے کوئی داخل ہو یا کوئی جھانک کر دیکھے یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے. یہ ہم اور آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ تانک جھانک سے پرہیز کریں، کسی کے بھی گھر میں کہیں بھی تانک جھانک کرنے سے پرہیز کریں. حتیٰ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ بات ثابت ہے کہ اگر کوئی آدمی جھانک کر دیکھ رہا ہو اور گھر والا اس کی آنکھ پھوڑ دے تو اس آنکھ کے بدلے میں کوئی اس کو جو ہے فدیہ وغیرہ نہیں ملے گا، اس کو فدیہ نہیں ملے گا. یعنی آدمی کو چاہیے کہ بلا اجازت کسی کے گھر میں جھانکے نہیں. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ ادب سکھایا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اسلامی شریعت کا دوسرا ادب جو اسی سے ملتا جلتا ہے وہ یہ کہ گھروں کے اندر بھی جیسے کمروں کے اندر میاں بیوی ہیں تو جو گھر کے بچے ہیں، سمجھدار بچے، یا گھر کے دوسرے جو افراد ہیں، وہ لوگ بھی جو مخصوص اوقات ہوتے ہیں، جیسے قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے تین اوقات کا تذکرہ کیا، من قبل صلاة الفجر وحین تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء، فجر سے پہلے یا عشاء کے فوری بعد، اور جب دوپہر میں قیلولہ آرام کرنے کا وقت ہوتا ہے، جب آپ اپنے کپڑے اتار کر آرام کرتے ہیں، آپ آدھے ادھورے کپڑوں میں ہو سکتے ہیں، ایسے موقعوں پر آپ کے گھر کا غلام ہے یا پھر یہ کہ آپ کے گھر کے افراد ہوں، ان کو بھی اجازت لے کر ہی داخل ہونا چاہیے. تو باہر والوں کو گھر میں جھانکنا نہیں چاہیے، گھر والوں کو کمروں کے سلسلے میں یہ اجازت کے حکم کی پابندی کرنی چاہیے. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اجازت کے یہ آداب سکھائے ہیں. تیسرا ادب جو اسی سے ملتا جلتا ہے وہ یہ کہ اجازت لینے والوں کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ اجازت لینے سے پہلے دیکھ لیں کہ اجازت لینے کے لیے یہ وقت مناسب ہے کہ نہیں ہے. ایسا نہیں کہ کبھی بھی پہنچ گئے اور آپ اجازت طلب کر رہے ہیں، نہیں، آپ کو جن کے پاس آپ جا رہے ہیں ان کے حالات کا خیال رکھنا پڑے گا اور اسی حساب سے اجازت طلب کرنی پڑے گی. آپ کو ایسے وقت ہی میں جانا پڑے گا جس وقت میں آپ کو توقع ہے کہ وہ اجازت دے سکتے ہیں. اگر آپ کو پتا ہے یہ ان کے آرام کا وقت ہے، اس وقت وہ لوگ کسی کو اپنے گھر میں آنا پسند نہیں کرتے، تو ایسے موقع پہ آپ کو وہاں نہیں جانا چاہیے، ایسے موقع پہ اجازت نہیں طلب کرنی چاہیے. ہاں کوئی ہنگامی ضرورت ہے، کوئی بڑا مسئلہ ہے تو یہ الگ مسئلہ ہوتا ہے، ورنہ عام حالات میں معمول کے مطابق جب زندگی چل رہی ہو تو ایسے موقعوں پر
इजाजत लेने से पहले क्या ये वक्त इजाजत लेने के लिए मुनासिब है, उनसे बात करने, उनका दरवाजा खटखटाने के लिए मुनासिब है कि नहीं, इस बात का हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको इस बात का हुक्म दिया है। इजाजत लेने वाले को इस्लामी शरीयत ने जो आदाब सिखाए उनमें से एक ये भी है कि दरवाजे को जरा धीमे अंदाज में खटखटाए, ऐसा नहीं कि धड़ाधड़ दरवाजे को पीटना शुरू कर दे, नहीं, आहिस्ता से दरवाजा खटखटाए जिससे इतना पता चल जाए घर वालों को कि कोई दरवाजे पे मौजूद है, कोई दरवाजे पे मौजूद है, इतना खटखटाना चाहिए। अब घर छोटा हो तो हल्की सी आवाज भी काफी हो जाती है। साहबा कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम के दरवाजे पे हम नाखून से जो है ऐसे खटखटाते थे, टक टक से आवाज हल्के से खटखटाते थे। घर छोटा हो तो काफी हो जाएगा, घर जरा बड़ा हो तो आदमी को चाहिए कि फिर इतनी आवाज इस्तेमाल करे जिससे उनके अंदर तक आवाज पहुंच जाए। जब तक ना खोले तब तक नहीं, जब तक आवाज उनके घर में पहुंच जाए। अगर आपका अंदाजा है कि मेरी ये आवाज घर वालों तक पहुंच रही है तो फिर उससे ज्यादा मारने की जरूरत नहीं, उससे ज्यादा दरवाजा पीटने की जरूरत नहीं। सहाबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये अदब मलहूज रखते थे कि आप अपने नाखूनों से, उंगलियों से खटखटाते थे दरवाजा कि जिससे आपको पता चल जाए कि दरवाजे पर कोई आदमी मौजूद है। एक अदब यह भी है कि दरवाजा खटखटाकर जब आप इजाजत तलब कर रहे हो तो फिर आपको चाहिए कि एकदम सामने ना खड़े हों, कि दरवाजा खोलें तो फौरन आप घर के अंदर आपकी नजर पड़े, ऐसे ना खड़े हों। दरवाजा खटखटाकर या तो दाएं खड़े हो जाएं या बाएं खड़े हो जाएं, इस तरह के आपकी नजर घर के अंदर ना पड़े। क्यों? इसलिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नमा जुइलल इस्तिज़ानु मिन अजलिल बसर, इजाजत का हुक्म ही इसलिए दिया गया कि नजर ना पड़ सके। कई बार क्या होता है, आप मेरे घर आते हैं, दरवाजा खटखटाते हैं, मैं आवाज से अंदाज से समझता हूं कोई अपना ऐसा महरम रिश्तेदार आया है, मैं दरवाजा खोल देता हूं, अचानक आप गैर महरम खड़े, हो सकता है मेरे घर की कुछ औरतों पर या किसी और चीज पर किसी और बेपर्दगी की कोई बात हो जा सकती है। इसलिए इस्लामी शरीयत कहती है आपको कि आप इसका ख्याल रखें। दरवाजा खटखटाने के बाद अदब यह है कि आप बिल्कुल सामने ना खड़े हो कि दरवाजा खोलते ही आपकी नजर अंदर जाए, दाएं या बाएं खड़े हो, यह अदब है इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ, ताकि दरवाजा खोलने वाला इत्मीनान के साथ खोल ले, आपको देख ले। कई मरतबा खवातीन दरवाजा खोलती हैं, कई मरतबा खवातीन दरवाजा खोलती हैं तो उनके लिए परेशानी होती है। इस्लामी शरीयत का यह अदब हमको याद रखना चाहिए कि हम दाएं बाएं खड़े हों इस तरह कि हमारी नजर दरवाजा खुलते ही घर के अंदर ना पड़ने पाए। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको जो अदब सिखाया है वो ये कि हम और आप इजाजत तलब करने से पहले अस्सलामु अलैकुम कहें, अस्सलामु अलैकुम कहें और इजाजत तलब करें। आप दरवाजा खटखटा रहे हैं, कोई दरवाजे पे आ रहे हैं तो अस्सलामु अलैकुम कहें, फिर उसके बाद कहें मेरी फलां जरूरत है, मैं आना चाहता हूं, जो भी आपका मसला, आप अस्सलामु अलैकुम कहें पहले, फिर उसके बाद इजाजत तलब करें। और इस्लामी शरीयत का एक अदब यह भी है कि जब आप इजाजत तलब करें, जब आप इजाजत तलब करें और आपको कहा जाए आप कौन हैं, पूछा जाए कौन है, तो आप यह ना कहें मैं, आपके मैं से सामने वाले को थोड़ी पता चल पाएगा। आप नाम बोलें अपना, आप नाम बोलें अपना। अपने घर में भी अगर आप दरवाजा खटखटा रहे हैं, घर वाले पूछ रहे हैं कौन, तो आप कहिए अपना नाम बताइए, मैं फलां हूं। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसा वाकया पेश आया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरवाजा खटखटाने वाले से पूछा कौन, तो उन्होंने कहा मैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये क्या मैं कह रहे हो, नाम बताओ। तो अदब ये है कि आदमी नाम बताए, पूछने वाले को अपना नाम बताए कि मैं फुला हूं, मैं फुला हूं। इस्लामी शरीयत ने यह अदब सिखाया है कि आदमी को चाहिए कि उसे सलाम करने के बाद जब पूछा जाए तो वह अपना नाम बताए। एक अदब इस्लामी शरीयत ने यह भी सिखाया है कि आप जब इजाजत तलब करें, आपने आवाज खटखटाई, आपको अंदाजा है घर के अंदर तक आवाज जा रही है, या आप पूछ रहे हैं कि मैं आना चाहता हूं अंदर आ सकता हूं क्या, तीन मरतबा ज्यादा से ज्यादा आप करेंगे। अगर तीन मरतबा आपको अंदाजा है कि आवाज पहुंच रही है,
तीन मरतबा आपने पूछ लिया है और अंदर से आपको इजाजत नहीं दी जा रही, कोई जवाब नहीं दिया जा रहा है, तो फिर आप वहीं से वापस लौट जाएं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसा ही वाकिया पेश आया जो हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में दोहराया गया। दरवाजा खटखटाया गया हजरत उमर इब्ने खत्ताब का तीन मरतबा, वापस निकल गए, जवाब नहीं मिला, वापस निकल गए। हजरत उमर इब्ने खत्ताब से मुलाकात हुई दोबारा, तो उन्होंने पूछा हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने कि भाई आपने दरवाजा खटखटाया था, क्यों इंतजार नहीं किया मेरे निकलने का? कहा अल्लाह के नबी ने यह अदब सिखाया है कि तीन मरतबा इजाजत तलब करो, अगर इजाजत नहीं मिलती है तो वापस लौट जाओ। तो मैंने तीन मरतबा सवाल किया, तीन मरतबा आवाज दी, आपकी तरफ से जवाब न आया तो मैं वहीं से वापस हो गया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिखाया हुआ यह अदब है, हमें इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए। इस्लामी शरीयत का एक अदब यह भी है कि आदमी को जब अगर ये कह दिया जाए, और ये कहा जा सकता है, बसा औकात घर के हालात ऐसे होते हैं कि हम आपको अपने घर नहीं ले सकते अंदर, कभी ऐसा होता है, मुश्किल हो जाती है, कुछ ऐसी मामलात होते हैं कि अचानक सबको संभाल कर अंदर करके आपको अंदर लेना मुश्किल हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ, अगर तुमसे कहा जाता है कि नहीं माजरत खा हूं इस वक्त मुलाकात नहीं कर सकता, अगर आपसे कहा जाता है आपको अंदर आने का मौका नहीं दिया जाता, वापस कर दिया जाता है, तो खुशी खुशी वापस चले जाए। इसे आप अपनी बेइज्जती तसव्वुर ना करें, इसलिए कि लोगों के हालात क्या होंगे, उनके मसाइल क्या होंगे वो बेहतर समझते हैं। आप कोशिश कीजिए कि अगर आपसे कहा जाए वापस लौट जाएं तो फिर आप वापस लौट जाएं, आप इसकी वजह से परेशान ना हो कि आपको इजाजत नहीं दी गई, इसमें आपकी नाकदरी या बेइज्जती जैसी कोई बात नहीं। और ये एक अहम मसला ये भी है कि अगर घर में कोई मौजूद ना हो, अजनबी घर हो, तो फिर अजनबी घर में बगैर इजाजत के उनकी गैर मौजूदगी में आप दाखिल ना हो, आप उनकी गैर मौजूदगी में उनके घर में दाखिल ना हो। क्या पता उनके घर में कोई भी ऐसी चीज हो सकती है, कोई भी ऐसा मसला हो सकता है, वो घर वाले नहीं चाहते कि आपको पता चले, तो आप किसी पराए घर में बिना इजाजत दाखिल ना हो। इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ ये अदब है। एक अदब इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ ये भी है कि अगर बाहर से कोई इजाजत तलब करे तो अंदर से जवाब देने वाली औरतें अपनी आवाज की लचक पर काबू रखें, अपनी आवाज के सुरीलेपन को काबू में रखें, बहुत ज्यादा मिठास वाले लहजे में अजनबी मर्दों को जवाब न दें। जवाब देते हुए फला तखज़ान बिलकौल, अपनी आवाज में वो नरमी वो लचक न पैदा करो, इस्लामी शरीयत ने इस बात का हुक्म दिया है। तो बाहर से अगर कोई आदमी दरवाजा खटखटाता है, घर में मर्द हजरात मौजूद नहीं, खवातीन जवाब दे रही हैं, तो इस्लामी शरीयत आपको सिखाती है कि आप अपनी आवाज पर काबू रखें, कहीं ऐसा ना हो कि आपकी आवाज किसी आदमी के लिए, बीमार दिल इंसान के लिए फितना बन जाए, इस बात का ख्याल रखें। इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ यह अदब है। तो ये कुछ आदाब हैं जिनका ताल्लुक इजाजत लेने के मसले से है। इस्लामी शरीयत के सिखाए हुए इन आदाब को सीखकर इनकी पाबंदी हम और आपको करने की जरूरत है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और खवातीन को इन आदाब की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।